السلام علیکم، کیسے ہیں دوست، میرے بھائی، میرے بزرگ، خواتین، سب کیسے ہیں؟ آئی ہوپ کہ آپ لوگ سب ٹھیک ہوں گے، مزے میں ہوں گے، ایک دم ٹپ ٹاپ ہوں گے۔ صبح صبح آپ کے ساتھ آ گیا ہوں یار۔ مین وائل کچھ آڈینس ہمارے سے اکٹھی ہوتی ہے تو میں آپ سے جوائن ان کرتا ہوں۔ اس وقت میں ہوں جی پاکستان براڈ کاسٹنگ کارپوریشن کی پریمیسز میں۔ آئی جسٹ فنشڈ اپ مائی مارننگ شو اور جوائن ان کر رہا ہوں میں، ٹھیک ہے، ساتھ ساتھ تو آپ لوگ بھی جوائن ان کر سکتے ہیں۔ مین وائل آئل بی ڈرائیونگ، تو ڈرائیونگ کے دوران آپ سے گپ شپ ہوتی رہے گی۔ لیٹس گیٹ لاؤڈ گائز۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ تو کو جا من کو جا، تو کو جا من کو جا۔ Anyways, welcome back جی۔ رش آور سٹارٹ ہو کے ہیں اور موسم بھی کافی حد تک بہتر ہو چکا ہے۔ لوگ اس وقت بھاگ کم بھاگ لگے ہوئے ہیں اپنی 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 منزلوں کی طرف گامزن۔ بٹ مین وائل یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اس رش سے بچنے کے لیے بہت محنت کرنی پڑتی ہے، اور اس وقت مجھے جو نظر آ رہا ہے کہ یہاں رش بے شمار ہے۔ اینڈ آئی ڈونٹ نو کہ کیا مسئلہ ہے یا کس وجہ سے اتنا رش ہو چکا ہے، بٹ کوئی بات نہیں ہے، باپ ہے میرے ساتھ تو کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ نو ٹینشن جی، نو ٹینشن، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ آئی تھنک اس رش سے بچنے کے لیے میں ایک ٹرن لے لیتا ہوں، دوسری سائڈ سے نکل جاتا ہوں۔ پارلیمنٹ والی سائڈ سے نکلا جا سکتا ہے، بٹ آئی ڈونٹ نو کہ اس طرف کیا مسئلہ ہے۔ کوئی ایسا بات نہیں جی۔ خیر آپ لوگ سب کیسے ہیں، کیا کر رہے ہیں، اس وقت کون مجھے جو کر چکا ہے، دس از مائی 10th براڈ کاسٹ جی، اور مجھے کنگریچولیشنز کا میسج بھی آ چکا ہے۔ سو اگر آپ میرے ساتھ ہیں تو ایک کمنٹ کر دیجیے، اپنا میسج کر دیجیے تاکہ مجھے پتا چل جائے کہ کون میرے ساتھ اس وقت شو میں شامل ہے اور شو دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے۔ اچھی اچھی گاڑی دکھائی دے رہی جی مجھے اس وقت۔ میرے آگے ہیں کھیرولا جی ایل آئے، اور پیچھے ہے پیارو اے ہائے ہائے، کیا بات جی، ونڈرفل ونڈرفل۔ Anyways, آج تھرسڈے ہے 20th of October، اور آخری 5 دن رہ گئے ہیں کچھ ٹارگیٹس کو میٹ کرنے کے لیے، کیونکہ 25 سے 25 کی سائیکل چلتی ہے جو میرے جاننے والے ہیں، اور باقی جاننے والوں کا تو آپ کو پتا ہے پھر پہلی سے پہلی چلتی ہے، تو کوئی ایسا مسئلہ نہیں جی۔ زندگی کی سفر میں گزر جاتے ہیں جو مقام، وہ پھر نہیں آتے، وہ پھر نہیں آتے، ویسے چلتا رہتا ہے، ٹھیک ہے، پریشانی کوئی بات نہیں۔ آئی تھنک کہ میں یہاں سے ٹرن لے لیتا ہوں، بیکاز کچھ بسا معلوم نہیں ہو رہا، آگے مجھے امکان نہیں لگ رہا کچھ روڈ کھلنے کا۔ سو لیٹس گیٹ لاؤڈ، دیکھتے ہیں کہ جی کون ہے۔ آج تھوڑی سی سیکیورٹی چیکنگ مجھے سخت لگ رہی ہے، بٹ لیٹس سی، ویل ایکسپلور سم تھنگ نیو۔ لگتا ہے آفس سے ہم لیٹ ہوئے ہی ہوئے ہیں، لیکن اب لیٹ ہو ہی گئے ہیں تو لیٹس ڈو اٹ، لیٹس ڈو اٹ۔ مین ویل آپ جوائن ان کر سکتے ہیں مجھے، اور بتا سکتے ہیں کیا ہو رہا ہے زندگی میں، کہاں کہاں جا رہے ہیں، کیا کیا کر رہے ہیں، اور ارلی ان دا مارننگ اس وقت جو بھی ہو رہا ہے مجھے ضرور بتا۔ ابھی ابھی ہم نے ریڈیو شو اپنا فنش اپ کیا ہے، اور اس وقت ہم گامزن ہیں آفس کی جانب۔ یہ میں نے صبح صبح سانگ لگایا ہے، تو کجا من کجا، اپنے شو میں تو میرے ذہن میں آ گیا، اور مجھے بہت اچھا بھی لگ رہا ہے۔ عروج الیاس فلک بہت قریب ہے ہماری، فرام سیالکوٹ آئی تھنک، گڈ مارننگ کہہ رہی ہیں، کیسے ہیں آپ؟ عروج میں ٹھیک ہوں یار، آئی ایم ویری ویل، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ ان۔ آپ کچھ عرصے سے غائب ہیں، گم سم ہیں، بٹ آئی ایم ہیپی کہ آپ دوبارہ واپس آ گئی ہیں۔ ہاں اس سے کچھ بیٹر افیکٹ آ رہا ہے لائٹ کا۔ کچھ رش معلوم ہو رہا ہے آج پارلیمنٹ کی جانب، اور آئی ڈونٹ نو کہ کیا ہو رہا ہے اور کس وجہ سے اتنا رش ہے۔ موسٹ پرابلی سم ڈیلیگیٹس، سم پرسنالٹیز، سم ٹھہرے سادہ مزاج سے لوگ، چھوٹے چھوٹے ہے نا، یہ تو ہوتا رہتا ہے، چھوٹے، خیر 6 فٹ 1 انچ ہے میری ہائٹ، پھر بھی چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں۔ سو جی آپ لوگ سنائیے کیا ہو رہا ہے، کہاں ہیں اور کیا کر رہے ہیں ارلی ان دا مارننگ۔ اور ان مائی بیک آپ دیکھ سکتے ہیں بڑی زبردست ویو آپ کو دکھائی دے رہا ہوگا، اور مین وائل میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں فیولنگ کروا لوں، بٹ اگر میں نے فیولنگ کروائی تو میں آفس سے بہت لیٹ ہو جاؤں گا۔ سو فیولنگ
सकते हैं जी फिर कभी किसी दिन के लिए, ये एक नजर देख लेते हैं अगर रश ना हो तो, बट इस टाइम रश होता ही है हमेशा। बहुत अच्छा, बहुत रश है इसलिए मैं फ्यूलिंग नहीं करवा रहा हूँ अभी, एंड अभी मैं यहाँ से गोल चक्कर लूंगा और सरीना को क्रॉस करूंगा, और अभी आप देखेंगे गोल चक्कर लेते आपको छोटी सी गोल गोल दुनिया नजर आएगी, ठीक है, मेरे बैक बैक एंड पे इनको नजर आएगी, अभी देखना आपने। तू को जा मन को जा, अभी नजर आएगी आपको गोल मटोल सी दुनिया, वो देखें पीछे दुनिया छोटी गोल मटोल सी आ रही है, यस। अब मेरे राइट पे है सरीना और मेरे लेफ्ट है सकीना। यार आज बहुत ज्यादा पुलिस नजर आ रही है मुझे, कोई 50 पुलिस इधर खड़ी है और 50 दूसरी साइड पे खड़ी थी जहां से मैं अभी आया हूँ। सो कुछ तो हुआ है, कुछ हो गया है, और लोग भी पैदल जा रहे हैं आज, मजे की बात ये है। अच्छा वो मैंने ये डिसीजन ले लिया और मैं घूम के आ गया, वरना वो वाली साइड फंसी हुई है अभी तक। अल्लाह खैर करे, अल्लाह हमारे मुल्क को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे और आप सबको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे, आप भी दुआ में याद किया करें, तो साथ साथ जो है जिंदगी चलती रहती है। चले मीनवाइल मोर ऑडियंस हमें ज्वाइन इन करती है, लास्ट 5-10 मिनट्स आपके साथ होंगे, फिर आपसे जल्द भी चाहूंगा इंशाल्लाह। तो इस दौरान आपको मैं कैलाश खीर का एक खूबसूरत सा सुनाता हूँ, जो मैंने पहला उसका गीत सुना बहुत अच्छा था, और वो था दौलत शोहरत क्या करनी तेरे प्यार का सहारा काफी है, दौलत शोहरत क्या करनी तेरे प्यार का सहारा काफी है, ये महल अटारी नहीं चाहिए तेरे दिल में गुजारा काफी है, दौलत शोहरत क्या करनी मेरे सनम तुझे नहीं कसम मेरी जान भी तू ईमान भी तू, तेरे दम से है मेरा दम जान भी तू अनजान भी तू, पैसा वैसा क्या करना सारा काफी है, दौलत शोहरत क्या करनी। थैंक यू। तालियों की आवाजें आ रही है मुझे, आई एम श्योर कि आप अपनी जगह तालियां बजा रहे होंगे और बजा भी रहे होंगे। उरुज कह रही है भाई हैंडसम लग रहे हैं, थैंक यू उरुज। और आपने आगे भी कुछ लिखा है, मैं चेक कर लेता हूँ कि क्या लिखा है। वाओ नाइस सॉन्ग, वाह जी वाह, क्या बात है जी, मोहब्बत है आपकी, बस मैं कहता हूँ हल्की फुल्की रौनक सी लगी रहनी चाहिए आपके साथ। इस वक्त मैं जा रहा हूँ जी सिर्फ 100 स्पीड पे ताकि मैं जल्दी ऑफिस पहुंच जाऊँ। क्या 9 बजने वाले हैं, टाइम क्या हो रहा है इस वक्त कोई मुझे बता दे, क्योंकि मैं टाइम नहीं देख पा रहा हूँ व्हाइल ड्राइविंग। सोनो नाराजगी ते नहीं वो गल दिल दी जरीक के नया, साथ वाली गाड़ी को देख के मैंने आंख मारी है, सिर्फ गाड़ी को देख के मारी है, डोंट वरी, वरना इस वक्त मेरे बहुत से लोग पीछा कर रहे होते। सुबह सुबह ये क्या हुआ न जाने क्यों अब मैं हवाओं में हो रहा हूँ। ओके जी, सब लोग इस वक्त अपनी अपनी मंजिल की तरफ गामजन है और मुझे रावत चौक पे बहुत ज्यादा रश दिखाई दे रहा है। सो अगर आप रावत चौक की तरफ से आ रहे हैं बहुत एहतियात कीजिए, बल्कि दूसरा टर्न ले लीजिए, आप त्रामणी चौक की तरफ से भी आ सकते हैं। फरजाना कह रही है सुबह खैर फैसल, सुबह खैर फरजाना, वेलकम। फहीम अलवी कह रहे हैं 8:55, फहीम थैंक यू यार, 5 मिनट रह गए, आई एम श्योर कि मैं 5 मिनट के अंदर अंदर इंशाल्लाह ऑफिस पहुंच जाऊंगा अगर मैं इसी 100 की स्पीड से ड्राइव करता रहा। लेकिन यार ड्राइव सेफली इज अ गुड हैबिट, अपनी ड्राइव आपको पता होता है, अपनी गाड़ी का आपको पता होता है, अपनी ब्रेक्स का आपको पता होता है, और ब्रेक्स के साथ साथ आपको ख्याल होता है इस बात का कि मुझे कहाँ से कितनी स्पीड की एक्सीलरेशन चाहिए। सो इस बात का बहुत ख्याल रखें, अगर आप ऑफिस पहुंच रहे हैं ड्राइव आप फास्ट कर सकते हैं, बट इट शुड बी वेरी वेरी सेंसिबल। यार सुबह ठंड थी और अब थोड़ी सी मुझे ना गर्मी महसूस हो रही है, ये
ये शेरवानी वाला हिसाब है कि ऊपर शेरवानी और अंदर परेशानी। कोई गल नहीं जी, कोई गल नहीं। आज मैंने अपने शो में एक गाना प्ले किया, बहुत अरसे बाद हुआ था, आरिफ लोहार का, ऊंचे ऊंचे नखरे कर दिए, बड़ा मजा आया, सबको बहुत छेड़ा मैंने। और आपको तो पता है छेड़ा छाड़ी मुझे कितनी पसंद है, इसीलिए लोग भी मुझे बहुत छेड़ते हैं, इसलिए मैं भी उनको बहुत छेड़ता हूँ। ये छेड़ना बहुत जरूरी है जी, लाइफ जो है ना आपकी एक्टिव रहती है। और जी अभी मैं आप सुना रहा हूँ एक सराई की गीत, बहुत मजा आएगा आपको भी और मुझे भी। मनु तेरियां अखियां कालियां बड़िया पसंद आया मलवी, मनु तेरियां अखियां कालियां बड़िया पसंद आया। फरजाना खान, शर्मा के वेखण वालियां बड़िया पसंद आया, एक बार ते पूछे सो बार मैं दसा, मन तेरी आखियां कालियां बड़िया पसंद आया। साथ वाली गाड़ी ने मुझे रास्ता उनको मैंने थैंक यू बोला है। तो जी ऐसी भी होती है सुबह सुबह, और क्योंकि कुछ खान भी हमारे साथ मौजूद हैं और खान जो है वो पश्तों को बहुत पसंद करते हैं, तो उनके लिए पश्तों भी कुछ सुना देते हैं। दमेदा कुर्बान छमड़ी बड़ा बड़ा राजा, सार शमेता मैं दमे दमेदा कुर्बान छमड़ी बड़ा बड़ा राजा, वक्त मखाम दे गुले रूरु शोर दे बंगड़ू दे ग्राने रूरु रूरु राजा गुले रूरु राजा। ले जी सिग्नल खुल गया है और हम भाग भाग निकलने लगे हैं। Catch me if you can, ये मैं साथ वालों को कह रहा हूँ, आपको नहीं कह रहा। चलो चलो स्कूल चलो। ओ स्कूल तो बच्चे जा रहे हैं, खैर मैं स्कूल नहीं जा रहा, मैं बस यूं ही चल रहा हूँ। ले जी मैं पहुंच आया हूँ बहरीन क्लेव रोड पे, इस वक्त बड़ी खूबसूरती के साथ दो गोल करते हुए इंतहाई बनीगाला पुलिस स्टेशन क्रॉस किया, बनीगाला को क्रॉस करते हुए बड़ी खूबसूरती के साथ दो गाड़ी को ओवरटेक किया, मेरे आगे जा रही है करोला और पीछे आ रही है कटस। ऐसे करते हैं कमेंट्री फाइनल भी कह रहे जी, अंखा ते नजरदा चश्मा लगया फैसल भाई ना कर यार। अच्छा चल यार खैर है, कोई गल नहीं, होता है ऐसा, जब जरूरत ना हो फिर उतार दिया कर। खैर चश्मा लगा भी लो, आंखें तो आंखें ही है ना। सुनियो उरूज कह रही है जी, ओ एक ही गल वीर जी, वाह सो स्वीट वॉइस, बस जी मोहब्बत चाहते हैं आपकी, वरना हम तो सादा मिजाज से लोग हैं। आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए, आवारगी में हद से गुजर जाना चाहिए, लेकिन कभी कभार तो घर जाना चाहिए। मैं भी जाता हूँ घर वीकेंड पे, सो दिस सैटरडे एंड संडे वुड बी इन अहमदाबाद, मजा आएगा बहुत, वीकेंड एंजॉय करेंगे। और अगर आप भी अहमदाबाद में हुए डू मीट मी, इंशाल्लाह दोनों के लाइव शो करेंगे, ठीक है जान, दोनों भी हो सकते हैं, बहुत से भी हो सकते हैं। जी बहरी एनक्लेव रोड पे हम पहुंच आए हैं एंड स्लोली ग्रेजुअली मूविंग टुवर्ड्स ऑफिस। आंटी मेरे साथ वाली गाड़ी में, उनको भी हेलो बोला, हेलो, खुश हुई आंटी ने एक मुस्कुराहट दी हमें और कहा जी कि मैं भी ऑफिस ही जा रही हूँ। मेरी ऑफिस की आंटी है, चले यार कोई बात नहीं, happens। वैसे अगर आप किसी भी खातून को आंटी कहते हैं उनको बुरा लगता है, ऑल्दो कि वो आंटी हो तब भी उनको आंटी मत कहें, उनको आप एक्सक्यूज मी कह के बुला लें, अजीब सुनती हो कह के बुला लें, आप बात सुने कह के बुला लें, ये कुछ तरीके हैं। हाउ टू कैच अट्रैक्शन ऑफ स्ट्रेंजर्स, टॉप ऑफ द लिस्ट इज योर कॉन्फिडेंस, बी कॉन्फिडेंट। अभी मैं गया था नथिया गली कुछ देख इस ट्रिप पे, और वहां पे हमें कुछ स्ट्रेंजर्स मिली, तो हमने उनसे कहा कि एक्सक्यूज मी वुड यू लाइक टू जॉइन अस फॉर द पार्टी, एक सिंगिंग कॉम्पिटिशन हम कर रहे थे, सो वो हमने ज्वाइन इन किया, बहुत मजा आया। इसे कहते हैं स्ट्रेंजर्स को अपना बनाना, उन्होंने हमें अपना बना लिया, हमने उनको अपना बना लिया। और इसके साथ साथ हम चले, अब अगर आप किसी को रास्ते में रास्ता देते हैं ना तो उसको यकीन नहीं आता कि कोई मुझे रास्ता दे रहा है, जैसे कि अभी एक टैक्सी वाले भाई काफी देर से इंतजार कर रहे थे, मैंने उनसे पूछा वो गाड़ी नहीं चला रहे थे, फिर मैंने उनसे कहा कि भाई चले जाएं, मैंने रास्ता दे दिया है, सो यार थोड़ा सा रास्ता दे दिया करें। कल ऐसा हुआ मैं एक ड्राइवर के साथ आ रहा था और उनको किसी ने भी रास्ता नहीं दिया,
हालांकि इतनी सी एक गाड़ी थी और मल्टीपल लाइंस लगी हुई थी, थोड़ा सा पेशेंस बहुत जरूरी है। गुल नवाब खान कह रहे हाउ आर यू, तेरा मन है ना गुल नवाब खान, संग चाल दे खैर दी तो राजी। अच्छा जी, तो ये चलता है जिंदगी में और ऑफिस के करीब हम पहुंच जाए जी। लेट्स रिमूव दिस बेल्ट, और इस बेल्ट को रिमूव करते हैं, कुछ काम हम रास्ते में अभी पूरे कर लेते हैं ताकि हमें गाड़ी रोक के टाइम की बचत हो सके। यह निकाला अपना कार्ड, ये दिखा हमने सिक्योरिटी चेक पोस्ट पे, सलाम किया, सलाम ठोक किया, सलाम ठोक दिया। और जी अब हम ढूंढेंगे पार्किंग। ओहो पार्किंग ये थी यार, कालियां पसंद आई। आज हम गाड़ी लगेंगे थोड़ा सा अंदर ताकि ये गंदी मंदी ना हो, थोड़ी सी बचत हो जाए इसकी बेचारी की, वरना इतनी धूल उड़ेगी कि गाड़ी पहचान ही नहीं जाएगी। एक बार ते पूछे सौ बार मैं तसा। ले जी हम पहुंच